भाई अल्लाह ताला ने जो कुदरती मौसम रखा है ना, उसकी अपनी नेचर की बात ही अलग है। दुनिया के अंदर आप कहीं भी चले जाएं, कितने फार्म हाउसेस चले जाएं या समंदर पे सी साइड चले जाएं, मगर जो मज़ा अल्लाह ताला ने इस बारिश में रखा है ना, उस मज़े का उसका कोई जवाब ही नहीं है। तकरीबन 2-2.5 घंटे हो गए मुझे, मैं अपनी रूफ टॉप पर नहा रहा था, छत पर अभी बैल्कनी में आके बैठ के चाय पी रहा हूँ। जो मज़ा इसमें है ना, वो किसी चीज़ में नहीं है। बचपन याद आ गया।